મિત્રો જય દ્વારકાધીશ। જુઓ આ पंखीड़ा पोपट है, खिसकोली है, बुलबुल है। ये बुलबुल ने आज थी आपने गाठिया बंद कर्या है ने रोटली अने एने बधुं बीजू रोटली ने रोटला ने एवं भूहीने अमे खवडाववानुं चालू कर्युं है। तो यूट्यूबनी अंदर मित्रों आपनी चेनल है खीमराणा पक्षीघर, कोई नवा होय तो एने फॉलो करी लेजो, सब्सक्राइबर करी लेजो अने विडियोमां छेल्ले लखी नाखजो जय द्वारकाधीश। तो एने शेर करजो अने कॉमेंट करजो, कॉमेंट में लखजो मित्रों जय द्वारकाधीश।